अरे चलो अपने लिए एक मास्क बना लेती हूँ, इसे निकाल देती हूँ। ये मेरा मास्क। अरे रमा ये क्या कर रही हो? छोड़ो मुझे, ये मेरा मास्क है। अरे नानी दादी ये क्या कर रही हैं? चलो मैं दादी के लिए एक मास्क बना देती हूँ। पहले इस पे ड्रॉ कर देती हूँ। इस पे स्पाइडरमैन वाला ये ड्राइंग ड्रॉ कर देती हूँ। अब ड्राइंग तैयार ही होने वाली है। दोस्तों मैंने बताया था मेरी दादी की कुछ समय पहले सिर पर चोट लग गई थी, जिससे वह अजीब हरकतें करती हैं। चलो मैं अपनी दादी के लिए ये मास्क बनकर तैयार ही होने वाला, अभी इसे पेंट कर देती हूँ। ये देखो बनकर तैयार हो गया। चलो मैं दादी को बोलूँ, दादी ये लो तुम्हारे लिए मैंने मास्क। अरे